3 ऑफ-रोडिंग वीडियो ऑफ महिंद्रा थार। नंबर 3 पे आती है ये वीडियो जिसमें थार को ये चेकर क्रॉस करनी होती है और फाइनली ये थार चेकर क्रॉस कर लेती है। नंबर 2 पे आती है ये थार जिसको ये हाइट पे चढ़ना होता है और ये फाइनली चढ़ लेती है। नंबर 1 जानने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मुझे कमेंट में बताओ कि आपकी कौन सा फेवरेट थी, 1, 2 या 3। नंबर 1 पे आती है ये महिंद्रा थार जिसको ये पानी वाला गड्ढा क्रॉस करना वाला कीचड़ वाला, तो ये इसको क्रॉस कर देती बहुत आराम से।